कासिम फ्रॉम हायर। आज मैं आपको गाइड करूंगा, अगर आप एसी को हीटिंग पे चला रहे हैं तो आपका एसी माइनस से टिक टिक की वॉइस कर सकता है व्यूअर्स। उसकी रीज़न ये है कि इसका जो बॉडी है वो प्लास्टिक की है और जैसे ही हॉट एयर उसके ऊपर पड़ेगी तो वो श्रिंक होगा और जब वो बाद में जैसे ही नॉर्मल पोजीशन पे है तो एक्सपेंड होगा। तो इसमें किसी किस्म की परेशानी टेंशन वाली बात नहीं है। थैंक यू।